हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ खांसी ज़ुकाम के लिए काढ़ा। ये मैंने अदरक के टुकड़े लिए हैं, ये 4-5 मैंने लौंग लिए हैं, 8-10 मैंने काली मिर्च लिए हैं, इधर मैंने दालचीनी की लकड़ी ली है, तेज़पात का पत्ता लिया है और 3 छोटी इलायची लिए, तुलसी के पत्ते लिए हैं। ये सामान देख लीजिए। इधर मैंने इमाम दस्ता रख लिया है। अब मैं इसमें कूट लूँगी दरदरा। ये देखिए, मैंने बड़ी इलायची एक डाली है इसमें। इधर मैंने फ्राई पैन रख दिया है। अब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। ये मैं 3 मग पानी रख रही हूँ, 3 कप या 3 मग। ये 3 कप का जब 1 कप रह जाए तब आप समझ लीजिएगा काढ़ा बन गया। ये देखिए, मैं इसमें ऐड कर रही हूँ तेज़पात का पत्ता। अब मैंने जो मसाले कूटे हैं वो मैं इसी में ऐड कर दे रही हूँ। इस पानी को मैं करीब 20 मिनट तक पकाऊंगी, जब जाके ये काढ़ा बन पाएगा। लेकिन ये फ़ायदा बहुत करता है। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा इसे काढ़े को बनाने के लिए, क्योंकि मेरे पास मैं ये जानती थी, मैंने सोचा एक रेसिपी क्यों ना इसकी डाल दूँ। देखिए, काढ़ा बनना शुरू हो गया है। अच्छे से पानी बॉयल हो रहा है। हम अपने बच्चे को हमेशा यही काढ़ा बना के देते हैं, फ़ायदा करता है। ये देखिए, काढ़ा बन गया। अब मैंने गैस को बंद कर दिया। अब मैं इसे छान लूँगी। देखिए, मैं ज़रा सा नमक ऐड कर रही हूँ इसमें। ये देखिए, आप लोग को पसंद आए, काढ़ा बन के तैयार हो गया। आपको पसंद आए लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, फन टू किचन को सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू सो मच।